नमस्कार, आप सभी को सृष्टि एजुकेशनल चैनल में पुनः एक बार स्वागत है। जो भी इस चैनल से जुड़े हुए हैं तो इस चैनल को जितना से जितना शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ में अपना कमेंट में प्रतिक्रिया दें। आज मैंने फिर साइंस में माइंडफुल ईटिंग ए पथ टू हेल्दी बॉडी के लिए ज़बरदस्त की वर्ड मैं छोड़ने जा रहा हूँ। तो ये बच्चों के लिए लाभदायक है। देखिए और अपना कमेंट बॉक्स में प्रतिक्रिया दें ताकि हमें मनोबल बढ़ता रहे। धन्यवाद।